अगर तुम्हें लग रहा है कि तुम्हारा वक्त नहीं आ रहा, तो एक बात समझ लो, वक्त किसी के लिए नहीं रुकता, लेकिन जो सब्र करता है वक्त उसके आगे घुटने टेक देती है। दुनिया में हर चीज का सही समय होता है। चांद भी तभी चमकता है जब सूरज छुपता है। इसलिए जलने वालों की बातों पर ध्यान मत दो, अपना काम, अपनी मेहनत करते जाओ, क्योंकि जब वक्त बदलेगा तब वही लोग कहेंगे, भाई तूने कर दिखाया।